की पगडंडिया समाज के ताने कई मुश्किलों को चीरते हुए भागलपुर की दर्जनों बेटियां मेडल के लिए खून पसीना बहा रही हैं। जो इलाका गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंजता था, वह इलाका बेटियों के नन्हे पैरों की थाप से गूंज रहा है। समाज के शिक्षक जितेंद्र बेटियों व बच्चों को राष्ट्रीय स्तर तक पहुंचा रहे हैं। नाथनगर के गनौरा बदरपुर इलाके की इलाका है, जहां 3 दशक पहले तक गोलियां चलती थी। किसी न किसी का शव मिलता था। सुनसान इलाका रहने के कारण लोग नहीं जाते थे। उस इलाके से अब बेटियां और बेटे राष्ट्रीय स्तर पर एथलीट में परचम लहरा रहे हैं। बच्चों को यहाँ के पास के शिक्षक जितेंद्र मनीष संवार रहे हैं। वर्तमान में इनके पास समाज के निचले तबके के करीबन 100 बच्चे हैं। उन्हें फ्री में तैयारी करवा रहे हैं। खास बात यह है कि जितनी संख्या लड़कों की है, उससे कहीं ज्यादा लड़कियों की है, जो पगडंडियों पर अपना भविष्य संवार रहे हैं। दर्जनों बच्चे बच्चियां जिला स्तर से मेडल हासिल करते हुए राष्ट्रीय स्तर तक मेडल ले चुके हैं। नाथनगर की भारती ने लंबी कूद में 3 नेशनल मेडल हासिल किए हैं। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के केंद्र में प्रशिक्षण प्राप्त कर रही है। सपना कुमारी ने राष्ट्रीय स्तर की लंबी कूद प्रतियोगिता में अब तक 2 नेशनल गोल्ड मेडल समेत 40 मेडल जीत चुकी है। वर्तमान में साई सेंटर सिलीगुड़ी जे जुड़कर प्रशिक्षण प्राप्त कर रही है। इसके साथ साथ नाथनगर की करिश्मा, करीना, सुनील कुमार, बिरजू समेत कई बच्चों ने जिले से लेकर राष्ट्रीय स्तर तक परचम लहराया है। टीले के ऊबड़ खाबड़ पगडंडियों पर जितेंद्र तैयारी करवाते हैं। जितेंद्र, आपको बता दें, जो शिक्षक हैं वो जितेंद्र हैं। नेशनल एथलीट ईस्ट जोन में पहला मेडल दे चुके, साथ ही साथ कई बार राष्ट्रीय स्तर पर खेल में हिस्सा भी ले चुके सुनील बताते हैं कि यहाँ सुविधाओं की कमी में बच्चों को निखार रहे हैं। 12 साल की साक्षी ने कहा है कि जितेंद्र सर यहाँ ट्रेनिंग देते हैं। 200 या 300 मीटर दौड़ की तैयारी फिलहाल हो रही है और नेशनल गेम्स में हिस्सा लेकर मेडल जीतना है। तो आपको बताते चलें, भागलपुर में जहां पर कभी गोलियों की तड़तड़ाहट से पूरा इलाका गूंजता था, वहां अब बच्चियां मेडल लेने के लिए अपना खून पसीना बहा रही हैं। दीक्षांत एडुटेक लाया है दीक्षांत डिजिटल क्लास। दीक्षांत डिजिटल क्लास का उपयोग कर छात्र बना सकते हैं पढ़ाई को बेहद आसान और मजेदार। दीक्षांत डिजिटल क्लास को स्कूल में बैठकर देखना है तो पेन ड्राइव और स्मार्ट टीवी बनेगा सही माध्यम। चलिए अब ये भी जानते हैं कि दीक्षांत डिजिटल क्लास का फी स्ट्रक्चर क्या होगा। नर्सरी से लेकर यूकेजी के लिए 7,000, नर्सरी से लेकर दूसरी कक्षा के लिए 12,000, नर्सरी से लेकर 5वीं तक के लिए 18,000, नर्सरी से लेकर 8वीं तक के लिए 24,000, नर्सरी से लेकर 10वीं तक के लिए 30,000। अगर आपको डेमो करना है तो उसके लिए आप दीक्षांत डिजिटल क्लास के यूट्यूब चैनल को विजिट कर सकते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब और फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले। धन्यवाद।